उत्तर प्रदेश में कोडिन कफ सिरप तस्करी के खिलाफ बड़ा एक्शन हुआ है। सोनभद्र पुलिस ने वाराणसी में दबिश देकर आरोपी भोला प्रसाद जायसवाल के करीब 28,50,000 रुपए की संपत्तियों को सील कर दिया है। यह कार्रवाई सिगरा, महमूरगंज और चेतगंज इलाकों में अदालत के आदेश पर की गई। भोला जायसवाल इस केस में जेल में बंद है और फरार मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल का पिता है। वहीं अब वाराणसी पुलिस की शुभम जायसवाल की 38 करोड़ से ज्यादा की संपत्तियों को जब्त करने की तैयारी में है। कफ सिरप तस्करी पर पुलिस का शिकंजा लगातार कसा जा रहा है।